Subscribe my channel and press bell icon for latest update. नमस्कार, कुकिंग विद दीप्ति में आप सभी का स्वागत है। आज इस कोविड के दौर में हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग रखने की है और इसमें हमारी मदद करता है ये आयुर्वेदिक काढ़ा। तो चलिए देखते हैं। इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा वाकई में एक बहुत ही हेल्दी ड्रिंक है। इसे हम दिन में 2 बार लेकर के अपनी इम्यूनिटी को बहुत ही स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो आइए चलिए देखते हैं हमें ये काढ़ा बनाने के लिए किन किन इंग्रेडिएंट की ज़रूरत होती है। यहाँ पर मैं 2 कप काढ़े के हिसाब से इंग्रेडिएंट बता रही हूँ। 5-6 लौंग लेंगे, 5 से 6 काली मिर्च, आधा इंच दालचीनी का टुकड़ा और आधा इंच अदरक का टुकड़ा लेंगे। 1/4 चम्मच सेंधा नमक लेंगे और हाफ चम्मच टर्मरिक पाउडर लेंगे। 5 से 6 बेसल तुलसी के पत्ते और आधा नींबू लेंगे। सबसे पहले हम इन सारे चीज़ों को लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, अदरक के टुकड़े और तुलसी के पत्तों को एक खल में डाल करके अच्छी तरह से उन्हें क्रश कर लेंगे। क्रश करने से इनका अर्क बहुत अच्छे से रिलीज़ होगा और जब हम इन्हें पकाएंगे तो इनका सारा अर्क पानी में आ जाएगा। फिर हम 3 कप पानी लेंगे एक पैन में। ध्यान रखेंगे हम 2 कप बनाना है, इसलिए यहाँ पर हम 3 कप पानी लेंगे और उसमें आधा चम्मच हल्दी डालेंगे और अच्छी तरह से मिला करके एक बॉयल आने देंगे। जब एक बॉयल आ जाएगी फिर मीडियम फ्लेम पर इसे 5 मिनट तक पकाएंगे ताकि सारे मसालों का अर्क अच्छी तरह से निकल आए। 5 मिनट तक इन्हें पकाने के बाद हम गैस बंद कर देंगे और फिर इसमें हम नींबू का रस डालेंगे। आधा नींबू का रस पूरा हम इसमें डाल लेंगे और फिर इसमें हम 1/4 चम्मच सेंधा नमक डालेंगे। इन चीज़ों को डाल के अच्छी तरह से मिला लेंगे और स्ट्रेनर से छान लेंगे। बस हमारा इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा रेडी है। इस काढ़े को दिन में 2 बार पीजिए और अपनी इम्यूनिटी को बहुत स्ट्रॉन्ग कीजिए और सेफ रहिए, घर में रहिए और अपने हाथों को धुलते रहिए और फेस पे मास्क जरूर लगाइए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल।